Please subscribe to my channel and hit the bell icon for my latest articles. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अंकित और आज मैं आपको बताऊंगा बेस्ट शार्पनर के बारे में। मार्केट में कितनी तरह के शार्पनर्स अवेलेबल हैं। मुझसे कई लोगों ने शार्पनर के बारे में पूछा था, तो ये वीडियो मेरा शार्पनर के बारे में डेडिकेटेड है। तो आप इस वीडियो को इसमें मैं अनबॉक्सिंग भी करूंगा। मैंने जो नया शार्पनर टेबल टॉप शार्पनर मंगाया है उसकी अनबॉक्सिंग भी करूँगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक बेसिक शार्पनर से जो मैं बहुत पहले यूज़ करता था। ये एक बेसिक शार्पनर है जो मैपेट ब्रांड का है। ये आपको बहुत ही ईज़िली मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा। बहुत ही चीप है और बहुत ही ईज़िली अवेलेबल है। लेकिन जो मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ वो जो उससे जो प्रोडक्ट डिलीवरेंस है उसका वैसे आपको इसमें आपको नहीं मिलेगी। वैसी शार्पेंड पेंसिल आपको इससे नहीं मिल पाएगी। लेकिन ये शार्पनर आप अगर बिगिनर हैं तो आपके लिए एक अच्छा शार्पनर यूज़ हो सकता है ये। अब चलते हैं दूसरे शार्पनर की ओर जो मैंने उसके बाद यूज़ किया। अभी भी मैं यूज़ करता हूँ इसको। ये एक मेटल शार्पनर है और इसमें देखिए दो अलग अलग साइज़ेस की पेंसिल को आप शार्पन कर सकते हैं। एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी का है, ये भी मैपेट ब्रांड का ही है और ये तकरीबन 50 रुपये तक आ जाएगा आपको। बहुत ही ईज़िली मार्केट में मिल जाएगा। इसमें जैसा कि मैंने बताया दो डिफरेंट साइज़ेस की पेंसिल यूज़ कर सकते हैं। ये तो एक नॉर्मल साइज़ की पेंसिल होती है, एक इससे हायर डाया की पेंसिल भी आती है जो कि चारकोल्स में कभी कभी या फिर पॉलीक्रोम्स में भी यूज़ होती है। ये देखिए, ये रही वो पेंसिल जिसका डाया बड़ा होता है। तो उसमें ये जो डिफरेंट साइज़ का शार्पनर है वो यूज़ होता है। तो इससे आपका ये एक मल्टीपर्पज़ शार्पनर हो जाता है। तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं एज अ मल्टीपर्पज़ शार्पनर के तौर पे। तो इसके बाद अब चलते हैं हम अपने अनबॉक्सिंग की तरफ। जो मैंने लेटेस्ट अभी मंगाया है शार्पनर, टेबल टॉप शार्पनर बोलते हैं इसको। और ये मैकेनिकल बेस्ड होता है। एक मैनुअल होता है इसमें और एक इलेक्ट्रिक भी आता है, बट मैंने इलेक्ट्रिकल नहीं मंगाया, मैंने मैनुअल बेस्ड ही मंगाया है। तो उसको देख लेते हैं। इसमें चलिए आपको मिलता है रेड कलर का एक शार्पनर, उसके साथ उसका यूज़र मैनुअल और कुछ बिल्स वगैरह हैं उसके जो उसके साथ आते हैं। तो चलिए अब हम इसको खोलते हैं और इसका डेमोंस्ट्रेशन करते हैं। ये एक मेटल शार्पनर है। आप इसको टेबल पे फिक्स भी कर सकते हैं। ये देखिए, इसके लिए फिक्सचर्स भी दिए गए हैं इसके साथ में टेबल पे फिक्स करने के लिए। तो आप इसको टेबल पे फिक्स करके भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें पीछे एक लीवर दिया हुआ है घुमाने के लिए और नीचे इसमें एक बेस है जिसमें सारा स्क्रैप इकट्ठा होगा और आप उसको हटा सकते हैं। देखिए, लीवर में दिखा रहा हूँ मैं इसको आपको, और इस तरह से ये बाहर आ जाता है। यहाँ पे आप अपनी पेंसिल को फिक्स कर सकते हैं। ये आपको नीचे एक डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ से भी आप परचेज़ कर सकते हैं इसको। बहुत ही अमेज़ॉन पे अवेलेबल है ये, और मार्केट से भी अगर आपको ना मिले, शायद मार्केट में ईज़िली अवेलेबल ना हो ये, तो क्रोम ब्रांड का है ये डरवेंट ब्रांड के भी आते हैं जो बहुत हायर एंड के होते हैं। बट मैंने डरवेंट के भी यूज़ किए थे, बट ये मुझे ज़्यादा चीप लगा और ज़्यादा क्वालिटी भी इसकी डरवेंट जैसी ही है। तो चलिए अब इसको फिक्स करते हैं टेबल पे। देखिए, ये फिक्स हो गया है टेबल पे और अब ये मूव नहीं होगा। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कोई भी, जैसे पेंसिल मैं ले लेता हूँ। जैसे ये पेंसिल है जो इसकी पॉइंट है वो शार्पन नहीं है, तो मैं इसको दिखाता हूँ कैसे इसमें फ़िक्स करना है।
तो पहले आप आउटर बॉडी को बाहर निकाल लेते हैं और जॉ को दबा करके पेंसिल को अंदर फिक्स कर देते हैं और लीवर को फिर हम घुमाते हैं। लगभग अगर पूरी तरह से पेंसिल ब्रोकन है तो 6 से 7 राउंड में पेंसिल शार्पन हो जाती है, और अगर पहले से ही थोड़ी सी शार्पन है तो 2-3 राउंड ही काफ़ी है। देखिए ये शार्पन हो गई पूरी तरीके से और एक बहुत ही अच्छा पॉइंट मिलता है। तो बहुत ही यूज़फुल है फ्रेंड्स। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन लिंक जो मैंने दिया है नीचे वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हैं। देखिए मैंने इस तरह से पहले भी शार्प कर रखा है ऑलरेडी, 6B पेंसिल को भी शार्प कर रखा है। तो नॉर्मली 6B को हम शार्प नहीं कर पाते इरेज़र नॉर्मल शार्पनर से, बट इससे हम कर सकते हैं। ये देखिए पॉलीक्रोम्स पेंसिल हैं ये, यहाँ पे ये बहुत ही यूज़फुल होता है। पॉलीक्रोम्स पेंसिल ईज़िली शार्प नहीं होती नॉर्मल शार्पनर से, बट यहाँ पे देखिए आप जिस लेवल की शार्पनेस चाहें, मिड रेंज की या फिर हायर पॉइंट आप चाहें आगे, तो भी आप शार्प कर सकते हैं। देखिए मैंने उसको शार्प कर दिया। इसी तरह से मैं कुछ और पेंसिल्स को भी दिखा देता हूँ आपको शार्प करके। तो फ्रेंड्स ये बहुत टाइम सेविंग शार्पनर है, क्योंकि आप एक बार में ही नॉर्मली 5 मिनट के अंदर 5-10 पेंसिल्स को शार्पन कर सकते हैं, जो कि नॉर्मल शार्पनर में आप नहीं कर सकते। तो अगर आप चाहते हैं टाइम को सेव करना और एट द टाइम आप बहुत डस्ट भी नहीं चाहते, देखिए अब मैं प्रिज्मा कलर पेंसिल्स को यूज़ कर रहा हूँ। प्रिज्मा कलर पेंसिल्स जो कही जाती हैं शार्प करने में बहुत डिफ़िकल्ट होती हैं, लेकिन इस शार्पनर के थ्रू आप उसे भी बहुत ही ईज़िली शार्प कर सकते हैं। तो जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं जो प्रिज्मा कलर्स को यूज़ करते हैं या जो न्यू लर्नर भी हैं, उनके लिए भी ये शार्पनर बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। देखिए कितना अच्छा पॉइंट इससे मिलता है। देखिए अगर आपको बहुत अच्छा शार्पन पेंसिल चाहिए तो ये देखिए जैसे मैंने इसको शार्पन किया है, ऐसा शार्पनर एज आपको नहीं मिलेगा और किसी भी शार्पनर से। तो आशा करता हूँ आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, और आप इस शार्पनर को आप मुझे बताएं कि आपको ये शार्पनर का रिव्यू कैसा लगा, और आपने अगर इसे यूज़ किया तो उसके बारे में भी मुझे बताएं। चलिए अब मैं इसे निकाल लेता हूँ यहाँ से। बहुत निकालना भी बहुत ईजी है इसको। तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं, और जितना भी स्क्रैप उसका निकलता है वो आप इसको डस्टबिन में डिस्पोज़ कर सकते हैं। तो आपका टेबल भी जो है ड्राइंग का वो भी काफ़ी क्लीन एंड क्लियर रहेगा। तो थैंक यू गाइस, थैंक यू वेरी मच।